आपने रंग बिरंगे अंडे देखे हैं? नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। आयाम सियामी एग, ये मुर्गी की ही प्रजाति है। हम सब जो मुर्गी देते हैं, अगर वो रसगुल्ला है तो ये गुलाब जामुन है। अरे कहना क्या चाहते हो भाई एकदम कत्तई काला, ये काला, इसका मांस काला, इसके अंडे भी काले। नेक्स्ट टीना माऊ एग्स। टीना माऊ के अंडे भी मुर्गी जैसे होते हैं, लेकिन सफेद नहीं बल्कि कलरफुल होते हैं, ब्लू, ग्रीन, ग्रे, ब्लैक। नेक्स्ट रॉबिन एग्स। रॉबिन नाम की ये छोटी सी चिड़िया जितनी सुंदर है, इसके अंडे भी उतने ही सुंदर होते हैं। इसके अंडों का रंग ब्लू है। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी के लिए अपनी प्यारी प्यारी उंगलियों से लाइक को नीला और सब्सक्राइब को काला कर दो।